देखो अब मैं अपडेट देने वाला हूँ टैप टू अर्न वाले जो हम लोग यहाँ पे बोट कर रहे हैं ना, उसमें कुछ प्रोजेक्ट का मैं अपडेट देने वाला हूँ। बट आप लोगों से पहले बोल रहा हूँ, आप लोग को अपना 90 से 95% जो टाइम है वो जो मैं टेस्टनेट की एयर ड्रॉप दूँ उसमें देना, बाकी 5 से 10% टाइम ही बोट में देना। अब देखो मेरे को लगता है इन बोट में अच्छा प्रॉफिट हो सकता है, वही मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले हॉट, ठीक है, हॉट को आप लोग यहाँ पे डेली के डेली यहाँ पे क्लेम करते रहो। जैसे आप लोग यहाँ पे ऊपर हॉट सर्च करोगे आप लोग को ये मिल जाएगा वीडियो। अगर नहीं मिलेगा तो मैं इस वीडियो में यहाँ पे आप लोग को टैग भी कर दूंगा, ठीक है। ये वाला देखो मैंने कॉपी कर लिया, मैं इस वीडियो में के नीचे हॉट का एयर ड्रॉप का जेल लिंक है वो टैग कर दूंगा। सेकंड हो गया नॉट पिक्सल, थर्ड हो गया यहाँ पे हमारा बर्ड वाला जो अभी हमने किया था, और फोर्थ नंबर पे हो सके तो आर्बिट्रम वाला जो डक चैन वाला है वो भी, वहाँ से भी हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाए। बट आप लोगों को अगेन अगेन बोल रहा हूँ, ओनली 5 से 10% टाइम ही आप लोगों को इसमें देना है। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले बर्ड वाले एयर ड्रॉप की। बर्ड वाला एयर ड्रॉप का अपडेट देना है, उसके साथ में नॉट पिक्सल का भी आप लोगों का पॉइंट जो है बहुत कम मारना हो रहा होगा, वो भी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला। बाकी हॉट और उसमें तो आप लोगों को बस डेली के डेली क्लेम करना है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बर्ड वाले पे चलें तो बोट की लिंक मिलेगी, ओपन करना। अब जैसे ओपन करोगे, अगर जिन लोग नए लोगों वो वीडियो मैंने दे दी, आप लोग देख लेना। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हम आते हैं एयर ड्रॉप में। एयर ड्रॉप पे जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे कुछ यहाँ पे दिसंबर में यहाँ पे इसकी लिस्टिंग होगी, तो अप्रॉक्स नवंबर तक आई थिंक हमारा ये चले, ठीक है। बाकी दिसंबर फर्स्ट वीक तक भी यहाँ पे चल सकता है। क्या बोल रहा है, इस सुई वॉलेट से हमारा एक वॉलेट कनेक्टर होना चाहिए, ऑन चैन एक्टिविटी होनी चाहिए, मिनिमम लेवल 10 होना चाहिए, बर्ड सोशल जो है वो हमें इन सबको फॉलो करना चाहिए, और टेलीग्राम नेम पे हमें ये लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले ये वाला जो नेम है वो आप लोग कर लो कॉपी। अगर कॉपी नहीं होता है तो ये मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ है आप लोग को, मतलब ये वाला जो है, ये वाला अगर यहाँ पे नहीं कॉपी नहीं होगा तो मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, उसे करना कॉपी। तो फिर देखो आप लोग को क्या करना पड़ेगा, जो आप लोग अपना टेलीग्राम का प्रोफाइल ओपन करना, 3 लाइन वाला ऑप्शन ओपन करना, ऐड इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे ऐड पे क्लिक करोगे जो कॉपी वाला आप लोगों को मैसेज दूंगा उसको आप लोगों को यहाँ पे पेस्ट करना देना होगा। इस तरह से क्लिक करके रखना, इस तरह से यहाँ पे, और पेस्ट का ऑप्शन आएगा, बस वहाँ पे पेस्ट कर देना, आप लोगों का जो काम है वो हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे 2 काम हमने कर लिया, हमने ये वाला भी कर लिया। बाकी फॉसेट हम लोगों ने यहाँ पे जो एसेट था यहाँ पे हम लोगों ने बहुत पहले ही क्लेम किया था। ये देखो 005 जो है वो मेरा यहाँ पे शो कर रहा था, मैंने एक बार ऑन चेन एक्टिविटी यहाँ पे कर ली। तो टास्क पे आप लोगों को आना होगा। जैसे टास्क पे आओगे यहाँ पे काफ़ी सारा टास्क मिल जाएगा, यहाँ पे सुई कम्युनिटी वाला, तो इस पर आप लोग क्लिक करके इसे यहाँ पे ज्वाइन कर लेता हूँ मैं। उसके बाद अभी सर्वर एरर बता रहा है, तो कुछ टाइम बाद आप लोग ट्राई करना, आप लोगों का ये वाला काम है हो जाएगा, ठीक है। होम पे आ जाना। होम पे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करना। जैसे इस पर क्लिक करोगे डेली बोनस का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे डेली के डेली आप लोग को चेक इन करना। जो चेक इन करोगे अप्रूव करना, तो ये ऑन चेन जो आप लोग का जो फॉसेट मिला था वहाँ से आप लोगों का ये जो है सुई का जो है वो कटेगा, और यहाँ पे आप लोग को 1000, 1400, 1800, तो ये 7 डेज तक आप लोग क्लेम कर लेना, आप लोग का जो लेवल 10 है वो आराम से हो जाएगा। तो उसके बाद देखो एग क्रैक का यहाँ पे बोला हम 10 घंटे यहाँ पे कर सकते हैं। तो अभी देखो कुछ एरर यहाँ पे आ रहा है, तो आप लोग बाद में यहाँ पे ट्राई कर लेना, ठीक है। बाकी वो वाला मेरा हो गया। स्पिन कर सकते हो, यहाँ पे बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। बूस्ट 1 लेवल 2 लेवल, ये देखो जैसे मैंने चेक किया, तो इस तरह से आप लोग मतलब अपने फ्रेंड को भी भेज के अपना जो स्पीड है वो यहाँ पे बूस्ट कर सकते हो। मेरी वीडियो भेज देना, अपनी रेफर लिंक यहाँ पे फ्रेंड में से भेज देना, ठीक है। ये चीज़ हो गई। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे कवर कर ली। हम लोगों ने क्या क्या कर लिया, ऑन चैन एक्टिविटी कर लिया, वॉलेट यहाँ पे लिंक हो गया, मिनिमम लेवल 10 अभी नहीं हुआ, बर्ड्स वाला ये वाला टास्क करना है, सोशल वाला, टेलीग्राम पे नेम भी ऐड कर लिया। लेवल करने के लिए होम पे आ जाना। होम पे जैसे आओगे यहाँ पे आप लोगों को अपग्रेड का एक ऑप्शन मिलेगा, अपग्रेड पे क्लिक करना, कंफर्म पे क्लिक करना। जैसे कंफर्म पे क्लिक करोगे आप लोग को डेली वाला जो बोनस क्लेम करोगे उससे आराम से आप लोगों का 10 लेवल रीच हो जाएगा। यहाँ पे मेरा यहाँ पे 11 लेवल हो चुका है। इस तरह से आप लोगों का जो लेवल है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो देखो जो बर्ड्स वाला एयर ड्रॉप था वो हमारा कंप्लीट होगा। किस तरह से आप लोगों को सारे टास्क करने वो मैंने बता दिया है। अब देखो नोट पिक्सल का जो एप्लीकेशन था, जब मैंने बताया था 15 मिलियन यूजर है, बस कुछ ही दिन में यहाँ पे एंड होने वाला है। तो जो ओल्ड यूजर है मेरे अकॉर्डिंग वही फोकस करो, कोई न्यू यूजर अब इसमें घुसने की कोशिश मत करो। तो स्टार्ट पे आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे स्टार्ट पे आप लोग क्लिक करोगे तो स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रिंट करना होगा। वो आप लोग किस तरह से कर पाओगे, सबसे पहले ये 3 लाइन वाला ऑप्शन है, इस पे आप लोग क्लिक करना। जैसे आप लोग इस पे क्लिक करोगे माई टेम्पलेट का ऑप्शन होगा, इस पे क्लिक करना माई टेम्पलेट पे, फिर यहाँ पे इस पे वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना। जैसे इस पे क्लिक करोगे बहुत सारा ऑप्शन शो कर जाएगा। तो जैसे मैं ब्लम पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ, सॉरी ब्लम पे मेरा है, डॉक्स पे मैं क्लिक करूँगा, आप लोगों को आएगा सेलेक्ट टेम्पलेट। सेलेक्ट टेम्पलेट पे आप लोग क्लिक कर देना, बस कर देना कट, और ये एरो पे क्लिक करके बैक आ जाना। बैक आने के बाद यहाँ पे मिलेगा डॉक्स वाला ऑप्शन, इस पर आप लोग करना क्लिक। ये देखो जैसे मैंने इस पर डॉक्स वाले पे क्लिक किया, अब यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इसको पूरा नीचे लेना, पता चल जाएगा कहाँ कहाँ प्रिंट करना, वहाँ पे प्रिंट करना जहाँ पे साफ ना हो। तो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक करके मैंने यहाँ पे प्रिंट किया, तो अभी देखो 0 मिलेगा, बिकॉज कोई और यहाँ पे प्रिंट कर लेगा। तो आप लोग देखो 9 मेरे को यहाँ पे मिल गया इंस्टेंट। मतलब आप लोग को इंस्टेंट जल्दी जल्दी यहाँ पे प्रिंट करना होगा, जहाँ पे कोई भी यहाँ पे प्रिंट नहीं कर रहा होगा। मैंने यहाँ पे प्रिंट किया, यहाँ पे भी 0 मिला, कोई और प्रिंट कर ले गया।
तो ये देखो जैसे अब की मैं यहाँ पे डाल के यहाँ पे मैंने प्रिंट कर दिया, 9 मेरे को फिर मिल गया। इस तरह से आप लोगों को मतलब प्रिंट करना हो, जल्दी से क्लिक करो और प्रिंट करो। ये देखो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, प्रिंट किया, तो अब की बार मेरे को 0 मिला, तो मेरे को 8 आपके सामने यहाँ पे मेरे को मिल चुके हैं। तो इस तरह से आप लोग को यहाँ पे प्रिंट करना है, नॉट पिक्सल को आप लोग प्रिंट करते रहो। और आप लोगों का जो हॉट टोकन है वो डेली यहाँ पे क्लेम हॉट पे क्लिक करके हॉट को यहाँ पे क्लेम करते रहो। मेरे अकॉर्डिंग मेरे को जो लगता है अभी तक जितने भी टैप टू अर्न ने यहाँ पे प्रोजेक्ट ने पैसा दिया, सबसे अच्छा पैसा जो है वो हॉट प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पे देने वाला है। तो देखो बस इतना ही अपडेट था, जो जो चीज़ें मैंने बताई वो आप लोग कर लेना। इस वीडियो में इतना ही था। थैंक यू।